हेलो गाइस, मैं हूं अमित और ये है हमारी एयर राइफल। आज हम इसके सामने कैंस नहीं रखने वाले, ये है हमारा मोबाइल और इसको आज हम रखने वाले हैं इस एयर गन के सामने। फटाफट से शुरू करते हैं। आप लोग तो वीडियो के लिए लाइक का जो बटन है वो अभी के अभी दबा दो। मैं कर रहा हूं भाई साहब इसको शूट इन 3, 2, 1 गो। इन 3, 2, 1 गो। ओ, कितना तगड़ा इसके ऊपर इंपैक्ट आया है। और जो फोन है यहाँ पर हमने फिर से लगा दिया है और अब मैं इसको